गाइस हमारा पास्ता बन गया है टेस्टी टेस्टी विद टैंग। दीदी टैंग दी फ़ोटो दिखाओ, वैसे टैंग भी नाल पी रहे हैं। ठीक है, ये पास्ता हमने बनाया है, ये हमारा टैंग है। ठीक है, आज हमने चाय नहीं बनाई, आज हम टैंग के साथ पास्ता खाएंगे। तो ठीक है, इसकी रेसिपी भी हमने बनाई है, बहुत सिंपल है। तो थोड़े टाइम में हम वो रेसिपी भी अपलोड कर देंगे, आप लोग ज़रूर देखना कि ये कैसी है कैसी नहीं। और मुझे ये भी बताना कि क्या आप लोग भी ऐसी ही मैकरोनी बनाते हो, और अगर कोई टिप्स देना चाहो तो आप वो टिप्स भी दे सकते हो। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर। अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।